yeah रहमान रहीम। वालेकुम सलीम अवान हूँ मैं आपका मेज़बान और आप देख रहे हैं मेरे ही नाम का चैनल मेरे ही नाम का पेज सलीम अवान आपका तो मैं मेज़बान मेज़ हूँ लेकिन आज मैं मेहमान हुआ हूँ मुस्तफ़ा रसूल के घर और आसफ़ रसूल के घर इनके वालिद साथ हैं ग़ुलाम रसूल दो भाई हैं पैदाइशी तौर पर माजूर हैं जिसमानी साफ तब इनकी देख रहे हैं टांगें इनकी बहुत कमज़ोर हैं आपके और मेरी नस्बत बहुत छोटी हैं और कद भी बहुत कम है इस अब नॉर्मेलिटी की वजह से आप उनकी सेहत और आप उनकी मुश्किल का अंदाज़ा कर सकते हैं आज हमने आज इन्हें इनों हमें और आपको अपने घर बुलाया है हम इनके शुक्रगुजार हैं अस्सलाम वालेकुम मुस्फा कैसे हैं है? ठीक हैं कैसे हैं आप ठीक हैं तबीयत अच्छी आपकी आप कैसे हैं जी ठीक है ग़ुलाम रसूल इनके वालिद हैं हम इनसे बात करते हैं आप कैसे हैं जी ठीक है सेहत आपकी अच्छी है आ, पहले मैं ये पूछता हूँ कि आपका जो लेजा है ना वो आ, ये दरिया खान का इलाका सराईकी इलाका है आपका लहजा सराईकी नहीं है अगर आप उर्दू बोलते हैं तब भी आपका लहजा यहाँ का लहजा नहीं है जी हम कराची में तीस पैंतीस साल कराची रहे अच्छा पहले कराची रहे वहाँ पे और यहाँ पे उर्दू में बहुत फर्क है हाँ हमारा लहजा जो है मिलता नहीं है अच्छा क्या म्यू कॉम से आप मुझे बता रहे, रहे अच्छा मी कौन से तो आपका ले जा भी वही बनता नहीं। है कराची से यहाँ पे खाना कमा के बहुत ज्यादा तंग होते हैं सुबह निकल जाते हैं शाम को पता नहीं था वापस आना या नहीं आना वहाँ पे क्या काम करते थे वहाँ दूध का काम करते थे अच्छा ठीक ठीक काम हाँ, था सही है वजह से जो है परेशानी गुजरात छोड़ छाड़ के तो जगह दरिया खान में कितना अर्सा हो गया आपको दरिया खान में नौ साल हो गए नौ साल कितने बच्चे हैं आपके दो मुस्तफ़ा और आसिफ और पाँच पाँच बेटिया वो बड़ी से बड़ी उनमें से किसी बच्चे बच्चे की शादी भी करवाई नहीं, नहीं, नहीं बच्चे दो हैं आप दो बच्चे आसिफ है दो और मुस्तफ़ा है ये बच्चे आपके पैदाइशी तौर पे ऐसे हैं पैदाशी जैसे हैं जन्मती हैं ये बस इलाज भी बहुत कराया अच्छा डॉक्टरों ने कहा इलाज नहीं कराची में इलाज कराया आपने कराची में कराया लाहौर में भी कराया मैंने यहाँ पर जब आया तो यहाँ पर भी कोई इलाज विलज करवाया यहाँ पर भी करवाया पर लेकिन नहीं ये माजूर हैं इनकी टांगें नहीं हैं हाथ से भी मतलब वैसे नहीं है जैसे हम हैं तो मुश्किल पेश आती है तंग करते हैं परेशान करते हैं कोई परेशान नहीं क्योंकि इनसे अच्छे से दुनिया में कोई चीज़ नहीं ये है, बेटे हैं लेकिन अब इनका उनकी वालदा का इंतकाल हो गया छः महीने हो गए अच्छा खुद हो तो कम करना पड़ता है कोई ऐसी परेशानी नहीं है बड़े शौक़ से करते हैं हम तो हर चीज़ नहीं इनको मतलब आप इनको नहाने के लिए इनको वॉशरूम करवाने के लिए खाना तो चलें खाना तो बंद आसानी से खिला ही सकता है जैसे छोटे बच्चे के मुंह में दे रहा होता है खाना तो नहाना इनको इनको वॉशरूम करवाना वो एक हमारी आदत बन गई है उससे कोई परेशानी परेशानी नहीं है इसकी अल्लाह ताला ही काटता है अल्लाह ताला तीन है वही उस पर क्या अच्छा लगता है क्या देखते हो कोई ड्रामा देखते हो फिल्म देखते हो फिल्म लगती है अच्छी लगती है फिल्म अच्छा जी की फिल्में देखते हैं वो क्यों अच्छी लगती है उसकी तो तो फाइटिंग करते हैं। अच्छा, फाइटिंग करते आपको क्या पसंद है आसिफ मुझे पसंद। अच्छा, पसंद है। क्या बात है? कौन अच्छा लगता है मुझे नवाज शरीफ अच्छा अच्छा नवाज शरीफ वो तो कहते हैं पैसा खा गया है वो कहीं पड़े वो चला गया यहाँ से वो कहने के लिए तो बहुत कुछ कह देते हैं अच्छा, अच्छा।, अच्छा कोई आप दोनों ने कोई ऐसे कोई दुकान भी बनाई हुई है कुछ छोटी मोटी जी मेल मोड़ पे बनाई हुई दुकान आपने भी बना रखी है जी हाँ मेल मोड़ पे बनाई हुई है हम्म अच्छा थोड़े थोड़े फासले पे जी जी तो दुकान जो बना रखी है तो कैसे आप तो हिल जल नहीं हिल नहीं सकते हैं चल नहीं सकते हैं कैसे तो सामान पैसे दे जाते हैं बच्चे अच्छा चीज़ आप उठा लेते हैं अच्छा बच्चों की चीज़ें रख रखी है जी, जी। मतलब ऐसे स्कूल के बच्चों के छोटे बच्चों खाने पीने की चीज़ें रख रखी तो आप ये बताएं भी जिसम कमज़ोर है टांगे मतलब बड़ा नाम सी हैं छोटी छोटी टांगे हैं घूमने फिरने को दिल नहीं करता लगाने को घूमना तो फिरना होता तो रक्षे वाले को बुला लेते हैं वो है। अच्छा दिल तो कर कभी बस कद छोटा है चल फिर नहीं सकते हो कोई क्या दिल परेशान होता है क्या होता है नहीं इस बारे में कभी सोचा ही नहीं ना कभी दिल परेशान हो राजी कर लीजिए लोग कैसे पेश आते हैं लोग अल्लाह का शुक्र है सब सारे खिदमत करते हैं सही बात है अच्छे, अच्छे पेश आते हैं जी क्या कहते हैं बच्चे हैं छोटे आपके हकुमत से क्या कहते हैं क्या करें कुछ हकुमत से मुतालबा करते हैं इनके हैं आप हुकूमत देखो जी अब मुतालबा तो तेरा कुछ है लेकिन करे जब है ना तो आप पहले रो रही है कहा मर गए मर गए मर गए नहीं वो एक अलग बात है लेकिन हुकूमती इदारे होते हैं ना बैतुलमाल है सोशल वेलफेयर के इदारे हैं तो क्या उनसे किसी ने आपने आपने रबता नहीं किया इन बच्चों के स्पेशल कार्ड बनते हैं आईडी कार्ड्स बनते हैं नहीं कोई नहीं किया किया तो रब लेकिन अभी तक तो कुछ बड़ा नहीं है स्पेशल कार्ड बना रखे आपने इनके हाँ बना रखे हैं स्पेशल कार्ड भी बना हुआ है लेकिन कोई तोज्जा नहीं है कोई सुना ही नहीं दे आपने कोई सोशल वेलफेयर में इदारे में किसी में गए हैं कई जगह गए हुए सुनते ही नहीं कोई बात नहीं हो मंजिन हो घर आपका घर आपका किराए का है किराए का मकान है बिजली भी मतलब मीटर भी, भी, भी आपका नहीं है नहीं किसी ने रखी नहीं। सही बात है अच्छा आप क्या कहते हैं क्या क्या चाहते हैं कोई मतलब हुकूमत से क्या चाहते हैं या कोई जैसे मुख्य हजरात होते हैं कोई साइकिल कोई व्हील चेयर क्या किस चीज़ से आपका काम चल सकता है मैं ये चाहता हूँ मेरी अपनी छोटी सी गाड़ी हो जो मैं अपनी दुकान तक पहुँच सकता हूँ अच्छा उसे कार जैसे होती है ठीक है आप क्या कहते हैं कैसे मदद की जाए आपकी मुस्किल बुनियादों पर मेरी सबसे पहले घर बना कर दिया जाए अच्छा घर नहीं है आपका घर किराए का है घर किराए का ठीक है इतनी जगह हो जो उसमें मैं छोटी सी दुकान डालूँ ठीक बात है और एक घर हो अपना ये पैंतीस सौ रुपये मकान का किराया है कल तुम्हें तो पता है जैसे हालात चल रहे हैं हम लोग के महंगाई है। रेडी लगाते हैं आप क्या उससे चल जाता है रोजगार बस हो जाता है गुजारा रेडी में तो आपको पता है कि कितना गुजारा होता है कितनी बखी कितनी को अपने घर का है इतना कुछ हाथ नहीं है अपना घर का किसी के हाथ में आगे फैलाने की जरूरत नहीं नाजिन हमने गुफगु की हम शुक्र हैं कि आसिफ ने और मुस्तफ़ा ने हमें अपने घर बुलाया हमारे मेज़बान बने देखें ये एक तरीक़ा था आपको इन दो नौजवानों से आसिफ हैं इकतीस साल की एज है इनकी मुस्तफा हैं बाईस साल की इनकी एज है अब देखिए जो ये ऐसा एक टाइम है ऐसी एक उम्र है उम्र का ऐसा हिस्सा है कि कड़ील जवानी का एक हिस्सा होता है ये वो हिस्सा है जब जवानों को अपने बाजू पर और अपने हसन पर अपने ज़ोर पर नाज होता है खुदा की तरफ से है कि ये इनको वैसा जिसम नहीं मिल सका जैसे किसी तीस इकतीस साल के बीस साल के जवान को मिलता है लेकिन माशरे के तौर पर सोसाइटी के तौर पर हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं और वो आपको पुकार रही हैं ज़िम्मेदार लोगों को वो हुकूमती ज़िम्मेदार हों वो मुखर हजरात हों लाज नहीं है कि ये माजूर लोग ये मजबूर लोग उन तक पहुँचें उनकी जिम्मेदारियाँ हैं कि इनकी ज़रूरतों को महसूस करें क्या ये अच्छा नहीं होगा कि भले हकूमती सतह पर या फलाही रिफाही जो तंजीमें हैं उनकी तरफ से बाकायदा तौर पर इस घर का वजीफ़ा मुकर किया जाए ये जो लोग वैसे ही अपने बच्चों की सेहत की वजह से मुश्किल में हैं जो किराए के घर में रह रहे हैं क्या हमारी ज़िम्मेदारी नहीं बनती कि उनके लिए घर का भी बंदोबस्त किया जाए उनके लिए महाना वजीफे का भी बंदोबस्त किया जाए और इन दोनों नौजवानों के लिए किसी इलेक्ट्रिक कार का भी जैसे बच्चों की छोटी सी कारें होती हैं इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक बिजली की कार ताकि इन्हें आने जाने में आसानी और सहूलत हो जाए उम्मीद है कि साहेबान सरवत इस वीडियो को देखेंगे इस पर गौर भी करेंगे हम आपको किसी दूसरी वीडियो में ऐसे ही ए, स्पेशल लोगों के साथ जिन्हें आपको मिलना चाहिए जिन्हें आपको मिलना चाहिए जिनको आप मिलने के लिए आएँ और उनकी हालत को देखें और इंसान होने के नाते उनकी मदद कराएँ बहुत शुक्रिया अस्सलामुअलैकुम